सो हाय गाइस, वेलकम बैक टू माय अनदर वीडियो। सो फर्स्ट ऑफ ऑल मैं आपको बताता हूँ, मैं अपना दूसरे ट्राईपॉड से वीडियो बना रहा हूँ। तो मुझे पता नहीं आप क्या किस एंगल से बन रही है वीडियो। और ये मैं अपना फ़ोन चेंज करने वाला हूँ। फ़ोन में हमेशा वीडियो बहुत बेकार जा रही है। मैं जैसे भी जिस भी एंगल से बनाऊँ वीडियो इतनी आई थी, मुझे आज बहुत गुस्सा आया। वो तो छोड़िए, मैं तीसरी बार अब दोबारा तीसरी बार जाके अब वीडियो बनानी पड़ेगी मुझे लाल किले के लिए। मेरे घर से बहुत दूर है लाल किला, बट अब क्या करूँ, तीसरी बार अब दूसरी मैं डिलीट नहीं कर रहा जब तक मैं अपलोड नहीं करूँगा। मैं आज सोचने वाला था कि मैं कर दूँ डिलीट, लेकिन मैं की नहीं। सो आज आपने वैसे टॉपिक देख लिया होगा तभी क्लिक किया है, लेकिन मैं दोबारा टॉपिक बता देता हूँ कि हम हेल्दी भजी कैसे खरीदें। तो फर्स्ट ऑफ ऑल मैं अपनी भजी निकालता हूँ। अभी उड़ जाए तो वो क्योंकि टाइगर नहीं उड़ेगा। और जो आपने लास्ट वीडियो में मैं अभी जो चल रही है मैंने लास्ट में की है, वो मैं अपने दोस्त के लिए लाया था सिल्की। वो सिल्की मेरे दोस्त ने ट्रेन करने के दिया है मुझे। ये है बिल्कुल अनट्रेंड है बिल्कुल। आप चाहेंगे तो मैं इसकी वीडियो बना सकता हूँ। देखो आप कैसे ये पंख फड़फड़ा रहा है। देखो मैं आपको एक वो बता देता हूँ ऐसे ही। नया तोता होगा कैसे फड़फड़ा रहा था आपके सामने। और मैं अपना टाइगर निकालता हूँ, दिखाता हूँ आपको। स्टेप अप, इट्स ओके। स्टेप अप, स्टेप अप किधर भी कर ले, कुछ फड़फड़ाया नहीं और आराम से चल गया। ये खासियत होती है। अब अब मैं आपको बताता हूँ हेल्दी वेजी कैसे लेते हैं। तो मैं इनको निकाल के दिखा देता हूँ पहले, मतलब टच वुड। लेकिन मैं अभी तक ये मैं अपना टाइगर, ये सिल्की, इसका नाम सिल्की है, सिल्की, और अपना ये ब्लू स्टोन, इन इन सबको बेस्ट मानता हूँ। इन तीनों को। मेरी जेरी भी अच्छी है, लेकिन वो बहुत शैतान है, हेल्दी में अच्छी है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल मैं आपको बताता हूँ कि भजी असली अच्छा भजी कैसे लेते हैं। आपको देखना है भजी मतलब पंख वंख बिल्कुल सही हो। मेरे पास एग्जाम्पल भी है बेकार भजी का, वो मैं दिखाता हूँ लास्ट में। बिल्कुल कम, चलो सॉरी गाइस। एग्जाम्पल मैं आपको बताता हूँ कि कैसे होता है। आप देख रहे हैं पिंजरा में, मैं नहीं माने लाल किले से भी ला सकते हैं, लेकिन आपको वहाँ पे ज़्यादा देखना पड़ेगा और वो आपको फोर्स करते रहते हैं, भाई ले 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 ले। तो मतलब उस चीज़ का आपको थोड़ा देखना है, उस चीज़ का आपको ध्यान देना पड़ेगा। और अब मैंने जैसे नो टाइगर, ये सिल्की नहीं है। मैं अभी रात हो रही है, 8 बज रहे हैं, वीडियो में बनाने अभी शुरू किया है। सॉरी फॉर मैसअप गाइस, बहुत ज़्यादा मेरा गेट के पीछे मैसअप हो रहा है, उसके लिए सॉरी। और गाइस, सो गाइस अब मैं बताता हूँ कि आपको हेल्दी भजी लेना है। आप देख रहे हैं ना एक्टिव हो, इधर से उधर भाग रहे हो, पंख सही हो ना। मतलब इनकी एक और मैं आपको टेक्निक बताता हूँ चेक करने की, कैसे चेक करते हैं। कोई भी भजी होगा ना, तबीयत खराब है, लूज मोशन जो भी है, इनके जो यूरिन सिस्टम होता है जहाँ से एक सब कुछ करते हैं, वहाँ पे बिल्कुल एक गंदा सा टाइट टाइट सा होता है। मैं आपको एग्जांपल देता हूँ गाइस। ये मैं लाया था कल भजी। अब ये मैंने इसका साफ कर दिया है, लेकिन आप देख सकते हैं कितना मैसअप सा हुआ है। ये भी मतलब ये उड़ता नहीं है, शायद इसकी तबीयत खराब है इसलिए उड़ता नहीं है। ये एक और है, एक ये है, इसका नाम कुकी था। लेकिन अब इसको भी मैंने अपना जेरी भी ठीक कर लिया था ऐसे ही, तो इसको भी मैं ठीक ही कर दूंगा भगवान। एक ये है, जो तीन है, मतलब तीनों में भागते नहीं। अब मैं जेरी और ब्लू स्टोन का निकालूंगा और सीधा भागेंगे। ये सबसे ज़्यादा ट्रेंड है। स्टेप अप, स्टेप अप, नो टाइगर। इनका भी होता है कि अपने पिंजरे का होता है कि भाई मेरे पिंजरे में कौन आ गया, वो सब। तो ये सारे हैं। और मैं बता देता हूँ, ऐसे आप चेक कर सकते हैं कि भजी हेल्दी है या नहीं। सो गाइस मैं अभी ब्लू स्टोन निकालता हूँ। मुझे नहीं लगता बैठेगा, सीधा भागता है। तो ब्लू स्टोन का मैं वैसे भी निकाल लेता हूँ, लेकिन मैं पकड़ के निकालूंगा क्योंकि अभी नया नया है ये। जैरिक का हाँ, आज तो बैठ रहे हैं। मैंने उसका पैर पकड़ लिया था। कमान उड़ गया। अलमारी पे जाके बैठ गया। ट्राईपॉड का ये फायदा होता है, मैं कहीं भी किसी भी एंगल में मोड़ सकता हूँ। सो गैस मैं आगे बताता हूँ। ये लड़ाई कर रहे हैं, वो सिल्की से लड़ाई कर रहा था टाइगर। चलो जाओ।
सो गाइस, और ये इनकी मेन खासियत होती है। आपको आप ये देख सकते हैं कि थोड़ी देर वहाँ रुक जाए, मतलब रुक के आप ये भी देख सकते हैं एक्टिव वो इधर से उधर भाग रहा है, दूसरे बजिस के साथ खेल रहा है, उनके साथ चोच से चोच मिला रहा है, और इन सब चीज़ों से पहचान होती है बजी की। कम जारी कम, तो भाई ऊपर बैठे हुए नहीं आएगी। मुझे ब्लू स्टोन को ऐसे पकड़ना पड़ा। अब देखते हैं, मैं इसको यहाँ बिठाऊंगा, अब रिएक्शन देखते हैं, उड़ेगा या यहीं बैठा रहेगा। सिल्क को क्या सिल्क आ गई है ये मैंने टच वुड, लेकिन मैंने वेजी में इसकी ये खासियत देखी। मैंने कल अपना टाइगर वापस पिंजरे में डाल दिया था और इसे खोल रखा था, तो ये सीधा ऊपर से उड़ा और नीचे आ गया, और मैंने ये कुकी को पकड़ रखा था क्योंकि ये थोड़ी बीमार है अभी भी। कुकी को पकड़ रहा हुआ था, तो मतलब मैंने ये बार बार मेरे पास आके देख रहा था मैं कुकी के साथ क्या कर रहा हूँ। मैं इसको दवाई दे रहा था, तो कुकी के साथ क्या कर रहा हूँ क्या नहीं, तो बार बार आके रिएक्ट कर रहा था। अब 4 तो आ गए हैं, मतलब 4 मेरे हैं, एक मेरे दोस्त का है, वो है सिल्की। ट्राई किया, ब्लू स्टोन को भी जेरी अपने साथ उड़ा के ले गई, गंदी जेरी, बट इट्स ओके गाइस। और गाइस, जो भी आपको मेरे को पूछना है आप कमेंट में, कोई भी ये वीडियो या कोई भी वीडियो के बारे में आप पूछ सकते हैं। ये मेरा केज है, और आपको पता है मेरी डाइट क्या होती है, खाली मैं मिलेट्स देता हूँ अपने बच्चियों को, थोड़ा सा बाजरा भी, लेकिन वो बाजरा खाते नहीं है। और पानी साफ होना चाहिए। सिल्की उड़ चुकी है। सिल्की का ये है, सिल्की भी ट्रेंड नहीं है बिल्कुल भी, सिल्की को करना पड़ेगा। अभी भाई ब्लू स्टोन ने नीचे आने की कोशिश करी थी, लेकिन वो आया नहीं, मैं ऐसे ही बैठा रहता हूँ, खुद ही आएगा। तो उसका ये है कि ये नहीं कि मुझे कैरी के साथ ही रहना है, उसको जिसके साथ अच्छा लगता है वो उसके साथ चला जाता है। मैं थोड़ा ट्राइपॉड हिलाना पड़ेगा, मैं एंगल चेंज करता हूँ। कम ये माइक लगा हुआ है, इसकी वजह से सारी मेरी शर्ट ऐसी हो रही है, सॉरी। कम कुकी, कुकी अपने आप उड़ के आ गई। इन्हें पिंजरा पसंद होता है, आपके तो भी पसंद होगा। तो गाइस, मैंने आपको बताया कुकी की तबीयत खराब है। देखो सारे मेरे बच्चे ऊपर चढ़ चुके हैं, ऊपर जा के, लेकिन कुकी यहीं की यहीं बैठी है। हुआ क्या, ये ब्लू आपको बताया मैंने, बहुत ना केयरिंग टाइप का है, तो ना ये उड़ गया कुकी के साथ में। कुकी क्रैश होकर नीचे गिर गई टक्कर खा के, लेकिन इसने क्या किया, ये भी उसके साथ नीचे गया, इसने देखा और वापस उड़ के आ गया। तो ये मैं कुकी को उठा के लाता हूँ। इसकी वजह से तबीयत कुछ ज़्यादा ख़राब है, लेकिन मैं तबीयत तो कर हो जाएगी शुरू। आप इसके मुँह से भी देख सकते हैं कितना अजीब सी हो रही है, लेकिन भगवान चाहेगा तो हो जाएगी इसकी तबीयत ठीक। और आप देख सकते हैं मैं सारे बच्चे कैसे खेल रहे हैं। मैं थोड़ा जूम तो नहीं होगा, लेकिन मैं अपना ट्राइपॉड आगे ज़रूर कर सकता हूँ। पता नहीं, मेरा एक्समस ट्री था, तो पता नहीं इनको क्या मज़ा आता है, प्लास्टिक के पत्तियों को काटते रहते हैं, खाता है नहीं। सॉरी गाइस, ट्राइपॉड बड़ा लूज हो रहा है, पता नहीं किस वजह से। ये मैंने ट्राइपॉड आज ही आया था, मैं वीडियो बनाने की सोच रहा था, लेकिन मैं सोच रहा था जब तक ट्राइपॉड नहीं आता तब तक मैं वीडियो बनाने का फ़ायदा नहीं है। सो और आपको जो भी कुछ पूछना हो मेरे से, बहुत है लार गोइंग ऑन गाइस, जो भी आपको मेरे से पूछना हो मैं आपको बता दूंगा कमेंट में। और सिंपल एक बार बता देता हूँ, हल्दी बजी लेने का है
आपको देखना है एक्टिव होना चाहिए। उसके जहाँ पे यूरिन सिस्टम होता है वहाँ पे कोई भी कोई भी दिक्कत नहीं होनी चाहिए। वही सेम हुआ, वही कुकी दोबारा गया, ब्लू उसके साथ गया। सो गाइस, आपको हेल्दी लेना है तो यूरिन सिस्टम बिल्कुल साफ़ होना चाहिए, उस जगह से हेयर ही होना चाहिए। इसकी तरह तो नहीं, मेरे दोस्त ने लिया था वो भी अच्छा नहीं निकला। वो आपको दिखा दो, उसके तो बाल भी नहीं, इसके बाल सही हैं। उसके मतलब बाल भी कम नहीं होने चाहिए, पूरे प्रॉपर बाल होने चाहिए। आपको कुकी का एग्जांपल देता हूँ, कुकी नहीं सिल्की का एग्जांपल देता हूँ। और क्लोजअप में लाता हूँ, हम देख सकते हैं कितने बाल हैं इसके। नो स्टेप डाउन, टच वुड। बट ऐसा आपको बजी लेना है, आपको छांटना पड़ेगा। सबका प्राइस एक ही होता है, वो कहेंगे नहीं कि तो आप दूसरी दुकान में भी जा सकते हैं, ऐसा मेन नहीं है, क्योंकि दुकानें बहुत हैं, बची भी बहुत हैं। वहाँ से आप लाल किले से लेंगे तो लाइन से एक दुकान है और लास्ट वाली भी एक दुकान है। आप वो खुद ही मान जाते हैं। आप कहते हो नहीं जी, मना करके आगे बढ़ जाओ तो उन्हें कुछ फ़र्क नहीं पड़ता। आप वो कह देंगे हाँ अच्छा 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 ठीक है, मान जाते हैं। ये है ना मेरा ऐसा था, ऐसे मतलब आपको लेना है। सो गाइस, thank you for watching my video. Don't forget to subscribe my channel and see my more best and progressive videos. And thank you for being here, and please subscribe guys.